Never be afraid of asking a question. और किसी भी प्रश्न को पूछने से आप डरे नहीं. See, at the moment when you ask the question, you might look like a fool. और जिस क्षण जो है आप सवाल को पूछते हैं ऐसा लगेगा कि आप मूर्ख हैं. But after the answer comes, you know, you become a wise man. लेकिन जब उस सवाल का जवाब आपको मिल जाता है, पहुंचता है, तो आप बुद्धिमान व्यक्ति बन जाते हैं. But if you don't ask a question, परंतु यदि आप सवाल नहीं पूछते हैं, and keep that doubt buried in your heart, और उस शक को, उस संदेह को अपने हृदय में ही बनाए रखते हैं, you are a unwise person, you are a foolish person all your life. तब तो हम जरूर कहना चाहेंगे कि आप पूरे जीवन भर जो है बुद्धू बने रहेंगे. All right, let's begin. Hi, Pastor. Yeah, I'm here. Actually, in my previous life, my family traveling with very financially problem, and my mom just borrowed some money to my cousin mom. She's my badi ma, jaise kehta, and she just gave something 20,000 rupees. My mom just returned 15,000, but 5,000 remaining. We just give the money after 2 and 3 months. But she said to, after some years, she said, you didn't return it. My mom will cry. Because a middle class family, if you're standing some few people and he said, she didn't return the money. I saw that thing and just really hate them people. What I do? I just love him. Love my buddy ma, my buddy dad. And what I have to do? Okay. Your question is, how do I love a person who is behaving very badly towards my mother? ओके जो भाई का प्रश्न है वो उन्होंने इस प्रकार से उसका विस्तृत विवरण किया कि उनके उनकी मम्मी ने अपनी बड़ी माँ से जो है कुछ पैसा लिया था और करीब 20,000 रुपये था. 15,000 रुपये वापस कर पाए, 5,000 रुपये वापस नहीं कर पाए और ये था कि कुछ दिनों के बाद में हम उस पैसे को वापस कर देंगे. लेकिन वापस ना कर पाने की वजह से, समय पर वापस ना कर पाने की वजह से वो कहीं पर भी खड़े होकर जो है इस बात को बार बार दोहरा देती हैं कि इसने जो है मेरा पैसा सही टाइम पर वापस नहीं किया है. सवाल ये उठता है कि अगर कोई जन हमारे माता पिता के साथ में ऐसा व्यवहार करता है तो कैसे हम उन्हें प्रेम कर सकते हैं? Am I correct? Okay. Now, loving a difficult person never comes easily. देखिए किसी भी कठोर व्यक्ति से प्रेम करना जो है इतनी आसानी से नहीं आने वाला. And in the Bible, when you look at the entire message of the Bible, यदि आप बाइबल के संपूर्ण संदेश पर नजर डालते हैं, we see people, you know, when they are treated badly, हम ऐसे लोगों को देखते हैं जिनके साथ में बुरा व्यवहार होता है. They go to God, वो परमेश्वर के पास में जाते हैं, and express the anger they feel towards that person to God. और उस गुस्से को जो वो दूसरे व्यक्ति के प्रति महसूस करते हैं परमेश्वर के सम्मुख में उसे जाहिर करते हैं. Read Psalm 109. और भजन संहिता 109 को इसके लिए आप पढ़ सकते हैं. David was angry with his enemies. There were many enemies in David's life. Saul was his enemy. His own son Absalom was his enemy. और दाऊद के जीवन में हम देखते हैं कि उसके बहुत से शत्रु थे, उसके दुश्मन वैसे थे, उसका अपना खुद का बेटा भी उसका दुश्मन था. But in Psalm 109, you know what David says to God? God, let the children of my enemies beg for bread in the streets. He prays like that to God. और वो परमेश्वर की स्तुति करता है और इस प्रकार से कहता है कि मेरे शत्रु की संतानें जो हैं वो सड़कों पर भीख मांगे. So which means he's expressing the anger he feels towards his enemy, not to the enemy, but in God's presence. और इसका अर्थ ये हुआ कि वो अपने गुस्से को जाहिर तो कर रहा है लेकिन परमेश्वर की उपस्थिति में जाहिर कर रहा है, दुश्मन के सामने जाहिर नहीं कर रहा है. God is okay with that behavior. परमेश्वर के साथ में अगर ऐसा करते हैं तो प्रभु को कोई प्रभु बुरा नहीं मानते. But that is just the first step. लेकिन ये पहला कदम है. Slowly, as you spend more time in his presence, और धीरे धीरे जब आप उसकी उपस्थिति में समय गुजारते हैं, he will put a love in your heart for your enemies. और तब वो आपके शत्रु के प्रति भी आपके हृदय में प्रेम को डालेगा. So you who prayed, let their children beg for bread on the streets, will one day pray, God bless them, bless my enemies, you know, provide for them, you know. So you'll graduate to that level. It won't happen overnight. और जबकि आपने ये प्रार्थना की होती है कि मेरे शत्रु की संतानें भीख मांगे, आप ही देख पाएंगे जब आप परमेश्वर की उपस्थिति में होंगे, आप उनको प्रार्थनाओं में आशीषित करेंगे. और ये केवल एक रात में नहीं हो जाता, धीरे धीरे होगा. इट्स अ प्रोसेस. ये एक प्रक्रिया है. ओके, इफ गॉड सीज पॉलीगमी एज एन अब्यूज ऑफ द गिफ्ट ही गिव,
Why did he allow it during the Old Testament times? Okay, this question is about polygamy. If polygamy is an abuse of God's gift, why did God allow it during Old Testament times? और यहाँ पे लिखा हुआ है कि पॉलीगमी अगर परमेश्वर की तरफ से एक वरदान है तो परमेश्वर ने इसको पुराने नियम के अंदर में क्यों होने दिया? Now, my task is twofold here. First of all, I'll make you understand the question because some of you don't understand the question. और सबसे पहले जो है मैं चाहूंगा कि आप इस प्रश्न को समझ सकें क्योंकि कई लोग इसको नहीं समझ पाए होंगे. And then I will try to give the answer with the limited understanding I have. और फिर उसके बाद में मैं इस प्रश्न का जवाब देना चाहूंगा उस समझ के अनुसार जो सीमित मेरे पास में है. What is polygamy? ये पॉलीगमी क्या है? When a man marries more than one woman. जब एक पुरुष जो है एक स्त्री से ज्यादा स्त्रियों के साथ में विवाह करता है. So in my message I said that is an abuse of God's gift of sex. और मैंने अपने संदेश में इस प्रकार से कहा था कि ये परमेश्वर के द्वारा दिए गए जो यौन संबंध की आजादी है उसको उसका शोषण करना है. And the question is, why did God allow it in the Old Testament? प्रश्न ये उठता है कि पुराने नियम में परमेश्वर ने ज्यादा लोगों से विवाह करने की अनुमति क्यों दी? You have answered your own question. आपने अपना सवाल का जवाब खुद ही दे दिया. You have said God allowed it. और आपने ये कहा कि परमेश्वर ने अनुमति दी. It's not that he was delighted that it happened. He just let it happen. और ऐसा नहीं है कि परमेश्वर को ऐसा करने में आनंद आ रहा था लेकिन उसने ऐसा होने दिया. And you see, one thing we have to understand as to from the Bible is we have to see there is something called the law of first occurrence. That's how we interpret the Bible. That's one of the important laws that we have in the to interpret the Bible. The law of first occurrence. How does this particular thing happen the first time? और बाइबल के अंदर में हम देखने पाते हैं एक सिद्धांत है कि पहली बार पहली चीज मूल रूप से किस प्रकार से हुई. वही जो मूल सिद्धांत है वही हमारा सिद्धांत होना चाहिए. That is God's standard. वही परमेश्वर का स्तर होता है. So God made one Adam for one Eve. परमेश्वर ने एक आदम एक हवा के लिए बनाया. And later, as I said, Lamech went on to abuse that by marrying two women, Ada and Zillah. और उसके बाद में मैंने बताया कि लेमेक जो था वो पहला व्यक्ति हुआ जिसने दो स्त्रियों से विवाह किया अदब और जिल्ला करके. And when you come to the New Testament, और जब नए नियम में आप आते हैं, if you read Romans 7, रोमियों की पुस्तक का 7 अध्याय, 1 Corinthians 7, पहला कुरिन्थियों 7, the Bible is very clear. बाइबल स्पष्टता से बताती है, a man is bound to his wife as long as he lives. There is one woman for one man for all life. और वहां पे लिखा हुआ है कि एक पुरुष अपनी स्त्री के साथ में तब तक जुड़ा रहता है जब तक कि वो खुद अपने जीवन की आखिरी सांस नहीं लेता. दिस इज गॉड्स क्लियर विल. ये परमेश्वर की खुद की स्पष्ट इच्छा है. एंड जस्ट बिकॉज यू नो देयर वर सम ओल्ड टेस्टमेंट गाइस हु मैरिड मोर देन वन वुमन. और सिर्फ इसलिए क्योंकि पुराने नियम में कुछ ऐसे चरित्र पाए जाते हैं जिन्होंने बहुत सी स्त्रियों से विवाह किया. इट डजंट बिकम राइट. वो सिद्धांत सही सिद्धांत नहीं बन जाता है. एंड नॉट इन एवरी प्लेस द बाइबल रिकॉर्ड स्टॉप्स टू से दैट दिस वाज सिन इन गॉड्स साइट. यू नो इट इज ऑब्वियस इट इज अ सिन. और जबकि ये एक सामान्य सी बात है कि परमेश्वर की दृष्टि में वो पाप था फिर भी वहां हर जगह पर ऐसा नहीं पाया जाता कि बाइबल में ये लिखा हो कि वो पाप था. इट इज ऑब्वियस इट इज समथिंग अगेंस्ट द रिवील विल ऑफ गॉड. और ये एक स्वाभाविक सी बात है वो परमेश्वर की प्रकट इच्छा के विरोध था. And it is what is called as the permissive will of God. God allows it to happen not because it is His will, you know, it's because He has allowed it because of the hardness of your heart. But it doesn't mean He will excuse it. और देखिए कि उसको हम एक शब्द में कहना चाहें तो यह है कि परमेश्वर ने उसको अनुमति दी ऐसा करके था. ये परमेश्वर की मूल इच्छा नहीं थी. आप लोगों के हृदय की कठोरता की वजह से उसने उस पाप को होने दिया. Do you know something? आप जानते हैं ऐसा क्यों? God will, even if you want to go to hell, God will allow that as well. और देखिए यदि आप यदि कोई जन नरक में जाना चाहे तो परमेश्वर उसे नरक में जाने की भी अनुमति देगा. In fact, hell punishment is God saying amen to your stubbornness. और यदि अगर देखें तो जो नरक का दंड है वो तो केवल हमारे जिद्दीपने या हमारे हृदय की कठोरता के लिए आमेन कहने जैसा है. You live 30-40 years on this earth. यदि हम इस संसार के अंदर में 30 या 40 साल जीते हैं, you say I don't want anything to do with Jesus, I don't want to do anything with God, I will live my own life.
और यदि आप कहें कि मैं प्रभु यीशु मसीह के साथ में कोई संबंध नहीं रखना चाहता, मैं अपने तरीके से अपनी जिंदगी को जीना चाहता हूं, God will say, Amen. और परमेश्वर बोलेंगे, You will be like that forever and forever. और तुम हमेशा और हमेशा तक ऐसे ही बने रहोगे. That is to go to a place called hell where God does not come in the picture to the lake of fire and sulfur and burn forever and forever. It's very dangerous. Permissive will of God is very dangerous. We must always be in the perfect will of God. और वहां पर नरक में जाना या नरक के लिए अनुमति पाना ये बिल्कुल खतरनाक बात है, क्योंकि वो परमेश्वर की मूल इच्छा नहीं है. वो ऐसी इच्छा है जिसके लिए परमेश्वर ने आपको परमिशन दी होती है, लेकिन वो सिद्ध इच्छा परमेश्वर की कभी नहीं है. Alright, next question. यहाँ पे सवाल इस प्रकार से है, जय मसीह की भाई, मैं जानता हूं कि क्या जरूरी है कि शादी माँ बाप के लिए हो या केवल लड़का लड़की की हो जो सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के सामने हुई हो, क्या यह शादी पाप है या क्या है? कृपया मेरी सहायता करें. Am I understanding that this particular brother or sister comes from a back, from a different background, from maybe from a non-Christian background? और मुझे ऐसा लगता है कि ये भाई या बहन जो भी हैं, ये एक गैर मसीही पृष्ठभूमि से आते हैं. Now, if you come from a non-Christian background, but only you have accepted Jesus in your family. और यदि आप गैर मसीही परिवार से आते हैं और केवल आपने ही प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता करके ग्रहण किया है, तो इट इज वेरी टफ फॉर यू. बहुत मुश्किल है ये कदम उठाना. बिकॉज़ योर पेरेंट्स हु डू नॉट नो जीसस विल नेवर बी कंफर्टेबल इन यू मैरिंग अनदर पर्सन हु बिलीव्स एंड लव्स जीसस. और क्योंकि आपके माता पिता जो है कभी भी तैयार नहीं होंगे कि आप किसी ऐसे व्यक्ति से शादी करें जो प्रभु यीशु मसीह को जानता हो. बट इन दैट सर्कमस्टेंसेस व्हाट डू यू डू? लेकिन इन परिस्थितियों में आप क्या करें? You must reflect Jesus through your life in your family. आपको अपने जीवन के द्वारा प्रभु यीशु मसीह को अपने परिवार में प्रकट करना होगा. You know the way you react to tough situations. और देखिए किस प्रकार से आप कठिन परिस्थितियों का सामना करते हैं. The way you do things. किस प्रकार से आप चीजों को या कामों को करते हैं. Everything must be unspoken sermon to your family members who do not know Jesus. और जो भी कुछ व्यवहार आप करते हैं तो ये कुछ ऐसा होना चाहिए जैसे कि एक निःशब्द संदेश आप अपने परिवार वालों को दे रहे हैं. एंड व्हेन द टॉक कम्स अबाउट योर मैरिज, और जब आपके विवाह की बात आती है, सो यू मस्ट यू नो इन अ हम्बल वे टेल देम आई लव जीसस, आई वुड लाइक टू मैरी अ पर्सन हु लव्स जीसस एज वेल. और आप अपने परिवार के लोगों से कह सकते हैं, मैं प्रभु यीशु मसीह से प्रेम करता हूं या करती हूं, और मैं उन्हीं उसी से विवाह करना चाहूंगी या चाहूंगा जो कि प्रभु यीशु मसीह में हो. सो प्लीज गिव मी परमिशन, कृपया मुझे इसकी अनुमति दें. एंड यू नीड टू वर्क दैट आउट, इट्स नॉट इजी, यू नो देयर आर नो सॉल्यूशंस, बट यू नीड टू कीप पुट दैट पोलाइटली एंड वेट टिल दैट हैपेंस. और जानिए कि ये काम करना बहुत आसान नहीं होने वाला है, लेकिन फिर भी नम्रता और दीनता के साथ में आपको अपने प्रस्ताव को सामने रखना होगा. एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू चैलेंज बॉयज टू ऑल्सो यू नो स्पेशली कंसिडर मैरिंग गर्ल्स फ्रॉम दैट बैकग्राउंड. और मैं ये आपको उत्साहित करना चाहूंगा, जितने भी भाई लोग हैं, जितने पुरुष हैं, वो ऐसी ही पृष्ठभूमि से, किसी भी पृष्ठभूमि से शादी करते हैं, मगर ऐसे व्यक्ति से विवाह करें जो प्रभु यीशु मसीह को जानता हो. सो यू मस्ट यू नो कम फॉरवर्ड टू मैरी सच कैंडिडेट्स, यू नो, सो दैट लाइफ बिकम्स इजी फॉर सच कैंडिडेट्स. आप कदम उठाएं ऐसे व्यक्ति से, ऐसे स्त्री या पुरुष से विवाह करने के लिए जो प्रभु यीशु मसीह को जानते हो अपना उद्धारकर्ता करके, और जीवन आपका सुखद रहेगा. All right, next question. How can we find prepared partner in our life? किस तरीके से हम एक तैयार जीवन साथी को या सिद्ध जीवन साथी को पा सकते हैं? Or if is this a question, how can we find a life partner? और यह सवाल ये कहता है कि कैसे हम अपने जीवन साथी को पा सकते हैं? No, a former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee said. और हमारे जो है भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इस प्रकार से कहा, He said, I couldn't marry because nobody, no girl liked me. और इस प्रकार से कहा कि मैं इसलिए विवाह नहीं कर पाया क्योंकि कोई लड़की मुझे पसंद ही नहीं करी. No, that, I'm sure that is not your problem. और मैं विश्वास करता हूं कि ये समस्या आपकी समस्या नहीं होगी. You are flooded with applications even when you are in high school, you don't know which one to choose. जब आप हाई स्कूल में ही थे, अपनी दसवीं कक्षा में ही थे, तो आपके पास में तो बहुत से प्रार्थना पत्र आना शुरू हो गए कि आपको पता भी नहीं चल पा रहा कि इनमें से कौन सा चुनूं. हाउ डू यू चूज? किस प्रकार से आप चुनते हैं? यू मस्ट द फर्स्ट कंडीशन एंड द फॉरमोस्ट कंडीशन द बाइबल पुट्स इज यू मस्ट मैरी अ बिलीवर. और सबसे पहली जो जरूरत बाइबल के अनुसार हमें हमारे सामने आती है कि आपको एक विश्वासी से विवाह करना चाहिए. फर्स्ट कुरिन्थियंस चैप्टर 7, पहला कुरिन्थियों उसका सातवां अध्याय, रीड फ्रॉम 36, 37, 38 टिल द एंड ऑफ द चैप्टर.
और 36 वचन से लेके उस अध्याय के आखिर तक पढ़ें। The Bible places this as the main condition. और बाइबल हमें बताती है कि ये जरूरतमंद है, जरूरतें हैं। You can marry anyone, किसी से भी विवाह कर सकते हैं। But in the Lord, लेकिन प्रभु में होना चाहिए। And the second thing, दूसरी बात, You should not only marry a believer, आपको केवल एक विश्वासी से विवाह नहीं करना है। You should marry a believer with a fervor to serve the Lord like you have a fervor. और आपको एक ऐसे विश्वासी से विवाह करना है जिसके अंदर में ये लगन हो, ये इच्छा हो कि वो प्रभु की सेवा करे जैसे आपके मन में इच्छा है। Amos chapter 3 verse 3 says, आमोस 3:3 में इस प्रकार से लिखा है, Can two people walk together unless they are agreed? और वहां लिखा है कि क्या ऐसा संभव है कि दो लोग एक मत के ना हो और एक साथ यात्रा करें? When my wife and I got married in 2001, July 9th, और जुलाई 9 2001 में जब मेरे और मेरी पत्नी का विवाह हुआ, After we got married, we walked down the aisle in the middle of the church. We walked together. और जब विवाह होने के उपरांत में हम लोग कलीसिया के अंदर से एक साथ होकर चले। Why? क्यों? It was only a practice to walk lifelong together. वो तो केवल एक अभ्यास था कि इसी तरीके से हम पूरे जीवन भर एक साथ चलेंगे। So my first passion was to reach the modern youth for Jesus Christ, the Google generation. और मेरे मन की लगन ये थी कि मैं इस समय की वर्तमान आधुनिक जवानों तक मैं पहुंच सकूं, गूगल जनरेशन तक पहुंच सकूं। And she shared in that dream, she shared in that passion. That's why our marriage can work. और वो मेरे उस दर्शन में, वो मेरे उस स्वप्न में मेरी सहभागी हो सकी और इसीलिए हमारा विवाहित जीवन जो है वो सफल है। So marry a believer with the same passion for Jesus as you have. इसलिए जिस प्रकार की चाहत, जिस प्रकार का जुनून आपके अंदर में प्रभु यीशु मसीह के लिए पाया जाता है, उसी प्रकार के जुनून वाले व्यक्ति के साथ में आप विवाह करें। Other things are secondary, but this is the main thing. दूसरी बातें हैं, परंतु प्राथमिकता ये है। यहाँ पे प्रश्न इस प्रकार से लिखा हुआ है, जब से मैं प्रभु में आई हूँ तब से मेरा मन अपने हस्बैंड के साथ सेक्सुअल रिलेशन के लिए नहीं करता। मेरी एक साल का बच्चा भी है, मैं नफरत करने लगी हूँ जब से मुझे पता लगा है उनका संबंध मेरे अलावा किसी और से भी था। पर अब वो कहते हैं पहले रिलेशनशिप था पर अब नहीं है, करीब 6 महीने हो गए हैं, अब मैं उन पर कैसे भरोसा करूँ? Yes, I understood that question. Okay, so here is a woman who is struggling to have sexual relationship with her own husband because she suspects, and okay, not suspects, she knows her husband has been unfaithful to her. और यहाँ पर एक बहन के जो है प्रश्न यहाँ पर इस प्रकार से आया है कि वो अपने पति के साथ में जो सेक्सुअल रिलेशन है वो बनाने में कठिनाई को महसूस करती है, मन नहीं करता है, क्योंकि उन्हें ये पता चला है कि उनके पति का संबंध किसी और स्त्री के साथ में भी रहा है। Now, though it is easier said than done, और देखिए कि ये कहना आसान है और करना मुश्किल है, जबकि Now, this woman must have a frank talk about this with her husband. मैं ये कहूंगा कि इस स्त्री ने, इन बहन ने अपने पति के साथ में बैठकर आराम से खुले रूप में बातचीत करने की जरूरत है। Why a frank talk? क्यों ये खुले रूप में बातचीत हो? To see if the husband genuinely repents of his extramarital affair. और ये सिर्फ ये जानने के लिए कि क्या पति वास्तव में जो अतिरिक्त यौन संबंध उसने स्थापित किया है उससे पश्चाताप करना चाहता है या नहीं चाहता है। You know, God places the, you know, your wife as your own prophet sometimes. और देखिए कि परमेश्वर ने आपकी पत्नी को एक भविष्यद्वक्ता के रूप में रख रखा है। Nathan was a prophet to David, and sometimes your life partner will be your own prophet. और नाथान जो है वो दाऊद के लिए भविष्यद्वक्ता था, और इसी प्रकार से कई बार आपकी पत्नी आपके लिए भविष्यद्वक्ता ठहरती हैं। The concerned husband should repent of his sin. Offer an unqualified apology. You know, apology without any condition. Say, I am sorry for what I have done. It is a sin against God. It's not my weakness. It is a sin against God, and I repent of it. और पति इस संदर्भ में अगर हम देखते हैं, पति को इस विषय पर पश्चाताप करना चाहिए, और वो भी बगैर शर्त के। इसके लिए कोई शर्त नहीं होनी चाहिए, ऐसा होगा तो ऐसा करूंगा, नहीं, बिना किसी शर्त के वो ये कहे
कि मैं अपने संबंधों से, मैं अपनी गलती से पश्चाताप करता हूं जो मैंने किया था. And the wife must accept that apology when that apology is given. और जब वो क्षमा मांगते हैं तो पत्नी का ये कर्तव्य है कि वो उन्हें क्षमा करें. When Hosea can forgive Gomer, और जब होसे जो है वो उमेर को क्षमा कर सकता है. When Jesus can forgive you, जब प्रभु यीशु मसीह आपको क्षमा कर सकते हैं. Wife can forgive the adulterous husband. तो ये संभव है कि एक पत्नी अपने व्यभिचारी पति को क्षमा कर सके. And after that, और उसके बाद, you know, they should begin a new life together. और उसके बाद में वो अपना नया जीवन एक साथ शुरू कर सके. You should not allow your past to take possession of your future. आपको आपके भूतकाल को आपके भविष्य पर अधिकार नहीं करने देना चाहिए. If God counted our sins, यदि परमेश्वर हमारे पापों को गिनने लगे, Who can stand? Ask the psalmist. भजनकार इस प्रकार से कहता है, तो परमेश्वर के सामने कौन खड़ा हो सकता है? So you must forgive and forget, and you must begin a new innings of sexual enjoyment together. So आपको क्षमा करना है और भूल जाना है और अपनी पत्नी अपने पति के साथ में एक नए जीवन को जो है शुरू करना होगा. Alright, next question. In Western culture, kissing is a sin. Yeah, that's what. I mean, maybe kissing is not a sin. Or is Okay, whatever it is. हो सकता है कि आपने शायद ये लिखने का प्रयास किया होगा कि पाश्चात्य देशों के अंदर में चुम्बन लेना पाप नहीं है. हम लोग ये समझ रहे हैं क्योंकि हम लोग शायद ये सोचते हैं कि you know, it's not a sin. Now, you heard me speak about that very clearly when in my second message. और आपने मुझे इस विषय पर बहुत खुले रूप में प्रचार करते हुए सुना दूसरे सत्र में. We must be very careful of innocent beginnings. और हमें बहुत ही सतर्क रहना है कि किस प्रकार से मासूमियत के साथ में ये शुरुआत हो जाती है. It happens in not just kissing, everything else, you know, it can happen in everything else. और इसमें केवल चुम्बन लेने का सवाल नहीं है, और भी बहुत से तरीके हैं जिसके द्वारा ये शुरुआत हो जाती है. First, you want to have a peg of beer. और पहले जो है आप एक बियर का पैक पीना चाहते हैं. And then little later you graduate from LKG, you go to UKG, you want to have a mug of beer. और फिर जो है आपका जो है पदोन्नति हो जाती है, आप श्रेणी बढ़ जाती है, एक छोटा बियर पैक से जो है कुछ और होता है बड़ा. पैक टू मग, और पैक से लेकर मग तक का दौर शुरू हो जाता है. And then from first standard you want to go to second standard, and nobody comes to back to LKG, right? और देखिए कोई भी LKG में वापस नहीं जाता है. So from mug you go to jug, और मग से जग का दौर शुरू हो जाता है. And then you go to bucket and you know what not. और फिर जो है फिर बकेट और पता नहीं क्या क्या. And like we have Kinley bottles, you know, 20 liter bottles, we can even have that and have that right from the morning. You know, जिस प्रकार से पानी की 20 लीटर की बोतल आती है, किनले उतना भी पी सकते हैं. Beware of innocent beginnings. और जब ये मासूमियत के साथ में ये शुरू होता है तो उसको आप समझें. And see, the Bible is when one place the Bible talks about kissing is in Proverbs 7. I refer to that when during my message. और नीति वचन की पुस्तक के सातवें अध्याय में बाइबल में इस प्रकार का जिक्र किया गया है चुम्बन के बारे में. When nobody was around, this woman whose husband was not at home kissed that young man. और जब कोई घर में नहीं था तो ये जो स्त्री थी जिनका पति घर में नहीं था, उसने एक लड़के को बुलाया और उस जवान को उसने छुमा. And it led to them sleeping together. और उसके बाद में वो कहानी इतनी बड़ी कि वो एक ही बिस्तर पे पाए गए. Because none of us are angels here. क्योंकि हम में से कोई भी यहाँ पर स्वर्गदूत नहीं बैठा हुआ. All of us are normal human beings. हम सभी लोग जो हैं बहुत ही साधारण से मनुष्य हैं. Normal human beings with normal feelings. हम साधारण से मनुष्य हैं और हमारी जो भावनाएं हैं या हमारे emotions जो हैं, फीलिंग्स जो है वो एक जैसे साधारण सी हैं. So we should not fool ourselves. तो इसलिए हम अपने आप को बेवकूफ ना बनाएं. You know, Joseph, यूसुफ को देखिए. He, you know, he's not a fool. Joseph is not a fool. देखिए यूसुफ कोई बुद्धू नहीं था. He knows that woman Potiphar who grabbed him by the shirt. और वो जानता था कि जब पोतीफार की पत्नी ने उसके शर्ट को पकड़ा. And when the shirt was with her, और जो कपड़ा उसके पास ही छूट गया. She will use that shirt as an evidence against him. और वो ये भी जानता था कि वो उस प्रमाण को मेरे खिलाफ एक सबूत बनाकर इस्तेमाल करेगी. But he never went back to get his shirt. लेकिन वो उस शर्ट को वापस पाने के लिए वापस नहीं गया. You know why? आप जानते हैं क्यों? Because he did not trust his self-control. क्योंकि उसने अपने आत्म संयम पर भरोसा नहीं किया. He ran. भाग गया वो.
Because he didn't want to trust his self-control. और वो ये भरोसा नहीं, झूठा भरोसा नहीं करना चाहता था कि मैं तो सब झेल लूँगा. You are telling me, okay, I can just, you know, I'll have a, this kiss is harmless. You are trying to trust your self-control. It is a sign of overconfidence, and your collapse is around the corner. और यदि आप अपने आप पर नो आत्म भरोसा रखना चाहते हैं या ओवर कॉन्फिडेंस होना चाहते हैं कि मैं इसको हैंडल कर लूंगा तो आप खतरे में हैं. And then what about your testimony? तो आपकी गवाही के बारे में क्या होगा? Now what would you think of me, you know, if I was, you know, you opened the door and suddenly you found me kissing a girl and that girl is not my wife. What would you think of me? You want to listen to any message that Duke Jayaraj preaches? और गवाही के बारे में कल्पना करके देखिएगा कि आप मेरे घर पे आते हैं, दरवाजा खोलते हैं, पता चलता है कि मैं किसी लड़की को चुंबन कर रहा हूं जो मेरी पत्नी नहीं है, तो सच में बताइएगा कि आप मेरे संदेश को सुनना पसंद करेंगे? Your testimony will go for a six. It will go outside the stadium like a Yusuf Pathan six. We'll go for a six. आपकी गवाही जो है यूसुफ पठान के छक्के के जैसे जो है स्टेडियम से बाहर हो जाएगी. That's all. You can't serve Jesus. आप प्रभु यीशु मसीह की सेवा नहीं कर पाएंगे. To serve Jesus, you know, can't you kick a kiss? प्रभु यीशु मसीह की सेवा करने के लिए क्या हम लोग एक चुंबन पर लात नहीं मार सकते? You can. आप कर सकते हैं. Okay. And now the next question. जय मसीह की भाई, मेरा नाम विवेक कुमार पांडे और मेरा भाई प्रवीण. ऐसा है कि मेरे दादाजी जो मेरे पिता का चाचा है और जमीन को लेकर एक बहुत बड़ा विवाद चल रहा, पर वो चाहते हैं कि इनके जमीन को अपने नाम से कर लूं और हम लोग चाहते हैं, मतलब पापा चाहते हैं कि वो बिना लड़ाई झगड़ा के बिना और कानूनी कार्रवाई किए हुए सब सही हो जाए, पर वो मानने के लिए तैयार नहीं है. तो क्योंकि हम लोग एक मसीह हैं जो कि हिंदू परिवार से हैं, तो पास्टर प्लीज टेल मी कि जो कि हम लोगों को ग्रैंडफादर के साथ क्या करना चाहिए. ओके, मुझे अपना हमें अपने ग्रैंडफादर के साथ क्या करना चाहिए, किस प्रकार का प्यार करना चाहिए. दूसरा है, अगर शादी से पहले प्यार हो जाए और जो कि मसीह में है, उनको क्या करना चाहिए था, छोड़ देना चाहिए या शादी करना चाहिए? ओके, नाउ द सेकंड क्वेश्चन आई फाइंड इज मोर रेलेवेंट टू आवर सेटिंग हियर. और मुझे ऐसा लगता है कि दूसरा प्रश्न जो है जिस प्रकार की सभा में हम लोग बैठे हैं उससे तालमेल खाता है. इट इज अ कॉमन क्वेश्चन. और ये एक साधारण सामान्य प्रश्न है. यू से वेल यू नो एंड इट्स आल्सो ट्राइंग टू ट्रैप द प्रीचर. यू नो यू से यू सेड यू मैरी अ बिलीवर. और देखिए कि ये प्रश्न जो है प्रचारक को भी फंदे में फंसाना चाहता है कि उसमें लिखा हुआ है कि आप एक विश्वासी से विवाह कर सकते हैं. एंड मैरी अ बिलीवर हु हैज द सेम पैशन फॉर जीसस लाइक यू हैव. और आप किसी से विश्वासी से शादी कर सकते हैं जिसके पास में वैसी ही चाहत हो. आई नो अ बिलीवर. मैं एक विश्वासी को जानता हूं. And I know that believer has the same passion for Jesus like I have. और मैं जानता हूं उस विश्वासी के पास में भी वही उमंग है, वही चाहत है जैसा मेरे दिल में है. So what should I do? मैं क्या करूं? Now the answer for the question lies in the circumstance around you. For example, what is your age when you say this? और इस प्रश्न का आधार जो है वो कई पहलुओं पर निर्भर करता है. उदाहरण के तौर पे आप देखें कि आपकी उम्र क्या है. Are you in eighth standard? क्या आप लोग क्या आप आठवीं कक्षा के विद्यार्थी? Are you in sixth standard? क्या आप छठी कक्षा में पढ़ते हैं? Sixth standard. I know a believer girl and she I have a passion for Jesus. छठी कक्षा में है, मेरे को पता है एक और विश्वासी है जिनके पास में भी बिल्कुल वही चाहत जुनून है जो मेरे अंदर में है. लंच टाइम आई लीड आई हैव अ प्रेयर अंडर द ट्री एंड दिस गर्ल आल्सो हैज प्रेयर अंडर द ट्री. आई मीन बोथ ऑफ अस आर इन सिक्स्थ स्टैंडर्ड. वी आर प्लानिंग टू गेट मैरिड सो वी वांट टू गो यू नो गेट गोइंग टू अ लव रिलेशनशिप. और यू नो पिछली बार जब हम लोग मिले थे पेड़ के नीचे बैठ के, मैंने भी दुआ करी, उसने भी दुआ करी और छठे क्लास में हम लोग पढ़ते हैं शादी करना चाहते हैं. नो नो द थिंग इज It depends on your age because romantic love, even between two believers, is very, very taxing and time-consuming. और देखिए कि विश्वासियों के साथ में भी जो है ये जो संबंध है ये समय को ले जाता है. What is romantic love? A love between a man and a woman. ये romantic प्रेम का मतलब क्या है? एक स्त्री और पुरुष के बीच में जो प्रेम है. You know that is that takes your energy. उसके अंदर आपकी ताकत जाती है. इट ऑल्सो हैज अ बैरिंग ऑन योर पर्स. और उसके साथ साथ में आपके बटुए पर एक अतिरिक्त भार पड़ जाता है. बिकॉज यू नो वैलेंटाइंस डे. देखिए वैलेंटाइन डे आ जाता है. नो यू कैन नॉट गो एंड स्टैंड बिफोर हर एम्प्टी हैंडेड.
और आप अपने संगी के साथ में जाकर या चाहने वाले के पास में जाकर खाली हाथ नहीं खड़े हो सकते. If you fall in love in sixth standard, you think of how many Valentine's days. और यदि आप छठी कक्षा में हैं और आपको मोहब्बत हो गई है तो आप इस बात को जरूर सोच लें कि कितने साल तक वैलेंटाइन डे के. And what about the phone bill? और फोन बिल का क्या होगा? So I know guys, they buy a mobile and they buy another mobile, gift it to the girl. And they keep on charging, talking, charging. How many years you will do this? और अगर आप छठी कक्षा में हैं तो जरूर आपको सोचने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हम ऐसे लोगों को जानते हैं जो वैलेंटाइन डे पर अपनी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड को एक फोन गिफ्ट में देते हैं और उसका रिचार्ज भी वो अपने आप ही कराते रहते हैं. हम सोचे कि यहां से शुरू होंगे तो कितना पैसा आपको रिचार्ज कूपन में देना पड़ेगा. Now the Bible says in Ecclesiastes chapter 3, you read the whole chapter, Ecclesiastes chapter 3, there is a time for everything. और सबोपदेशक की पुस्तक को अगर आप पढ़ेंगे तो वहां पाएंगे, वहां पे लिखा हुआ है कि हर एक चीज के लिए एक समय होता है. You finish your college, आप अपने कॉलेज को खत्म करें. You got a good job, अच्छी नौकरी प्राप्त करें. Your mommy and daddy are looking for life partners for you, और आपके माता पिता जो हैं आपके लिए जीवन साथी की तलाश करते हैं. They are getting proposals for you, उनको आपके लिए बहुत से प्रस्ताव मिलते हैं. At that time you think this person, this believer that you know in your fellowship, or this believer that you know from childhood, or you think that person will make a good life partner for you, she's a believer or he's a believer, the same passion for Jesus, you can talk to your mommy and daddy about it, or you can talk to your pastor about it, or I don't see some, if you can do it in a mature way, you can talk to the person directly. Sometimes pastors, we have so many things to do, you can go directly and talk to that person if you can do it in a mature way. Aur kehne ka arth ye hai ki jab wo samay aata hai, आप स्कूल पास कर लेते हैं, आप अपने कॉलेज को पास करने के बाद में यू हैव आपके पास में एक अच्छी नौकरी होती है, आप अपने आपके माता पिता के पास में बहुत से प्रस्ताव आते हैं, वो समय ठीक समय रहता है जब आप उस विश्वासी के बारे में अपने माता पिता से या पासवान से या उस व्यक्ति से डायरेक्टली भी कह सकते हैं कि आप शादी करना चाहते हैं. So that is okay. I don't see anything wrong in that. देखिए ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई गलत बात नहीं है. But what I'm very concerned about is young people getting into love affairs when they are still in their teenagers, still in their college, so they're not able to study, they're not able to concentrate, and it's very, very tough for them to maintain that love relationship and make it long lasting. It's impossible, next to impossible. देखिए किसी को चाहना या किसी से प्रेम करना ये कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन हमारी चिंता का विषय या जो हम जिस पर बात कर रहे हैं वो ये है कि कई लोग अपने शिक्षा के दौरान में जब वो अपने युवा अवस्था में होते हैं, जब अपने कॉलेज में होते हैं, उसी समय पर वो विवाह के चक्कर में फंस जाते हैं और जिसकी वजह से उनकी उनका उनकी शिक्षा अधूरी रह जाती है और वो आगे बहुत सी परेशानी में फंस सकते हैं. सो व्हेन यू आर इन स्कूल, व्हेन यू आर इन कॉलेज, इट्स अ गुड आइडिया टू बी फ्रेंडली विद एवरीबॉडी. और जब आप कॉलेज में पढ़ते हैं या स्कूल में पढ़ते हैं तो सबसे बढ़िया तरीका यह है कि सबके साथ में दोस्ती का व्यवहार रखें. नॉट जस्ट दैट गर्ल हु लुक्स लाइक शिल्पा शेट्टी. और केवल एक ही लड़की से जो है ज्यादा बात ना करते रहें जो शिल्पा शेट्टी के जैसे दिख रही हो. बट इवन दी सो कॉल्ड द वर्ल्डली टर्म्स अनअट्रैक्टिव गर्ल्स, द पीपल हु नोबडी टॉक्स, यू शुड गो एंड टॉक विद एवरीबॉडी, फील मेक एवरीबॉडी फील एट होम. दैट्स द काइंड ऑफ मिनिस्ट्री दैट जीसस इज गिविंग यू व्हेन यू आर इन हाई स्कूल एंड कॉलेज. Not go behind one person and waste all your time with just one person. और जब आप स्कूल में या हाई स्कूल्स में हैं या कॉलेजेस में हैं तो आप उस समय पर अपना ध्यान केवल एक ही लड़की या एक ही लड़के के पीछे ना लगाएं, परंतु सामान्य रूप से चाहे वो आकर्षक हो या नहीं आकर्षक हो, तब आप उनके साथ में सामान्य रूप से संबंध उनसे बातचीत कर सकते हैं. Alright, I think I've spent a lot of time answering this question. That's fine. Yeah. Do you think, Pastor, that the media is playing mind games with the youth of today? Because, frankly speaking, I have a 2.5 years old of daughter, and myself and my wife, we have a very hard time keeping boys away from her. In fact, we are teaching her to call all the boys bhaiya. Because, the media, right from the childhood, the children are watching, subconsciously or consciously, they are watching something which is actually make-believe. Mm-hmm. They go into that land of fantasy, and they believe, okay, this, if a girl smiles at me, this means this. If a boy just has a look at me, this means this. And tomorrow being the Valentine's Day, I'm sure that there will be thousands and thousands of youth who will be rejected in love. Mm-hmm. And they follow paths which lead them into habitual sins later on. Mm-hmm. How can that be addressed? Because I'm sure that there are youths over here
who will be following that path, or you who might be tempted to follow that path after tomorrow. So how can we address that? So talking about the media, thank you for asking that question. Talking about the media, we must see things in perspective. और भाई ने जो है एक प्रश्न को पूछा है और उनका प्रश्न यह है कि क्या आप सोचते हैं कि मीडिया यानी कि दूरदर्शन या टेलीविजन जो है वो हमारे दिमागों से खेल खेल रहा है. और उन्होंने बताया कि मेरी 2.5 साल की बच्ची इवन वो जब टीवी देखती है तो मुझे ये बताना पड़ता है कि आपको किसी लड़के को अगर यू नो उससे बातचीत करना है तो उसे भैया बोलना है क्योंकि टीवी के अंदर में कुछ कुछ ऐसा होता है. और उन्होंने बताया कि कल का दिन जो कि वैलेंटाइन डे है और बहुत से लोगों पर जो है बहुत से लोगों की मोहब्बत पर पहाड़ पड़ने वाला है और कई लोग रिजेक्टेड होने वाले हैं और जिसकी वजह से बहुत से लोग गलत रास्तों को चुनेंगे. कैसे हम लोग इस विषय को एड्रेस कर सकते हैं? नाउ वी मस्ट नो टू मेजर द मीडिया प्रेजेंटेशंस इन द लाइट ऑफ द बाइबल. हमें मीडिया के प्रेजेंटेशन को बाइबल के प्रकाशन में या बाइबल के पहलू से होकर देखना होगा. Jesus did that all the time. प्रभु यीशु मसीह ने ये सारा कार्य हमेशा किया. You know, Jesus heard a news one day. प्रभु यीशु मसीह ने एक बार एक खबर को सुना. A tower crashed. और एक टावर जो है वो गिर गया. 18 people died. और 18 लोग मर गए. If there were newspapers in Jesus' time, that would have been in the headlines. Tower crash, 18 people died. और यदि प्रभु यीशु मसीह के समय पर ऐसा हुआ था तो ये बिल्कुल मुख्य समाचार होता है कि टावर गिर गया है और 18 लोग मर गए. What did Jesus do? यीशु मसीह ने क्या किया? It was a media report. ये मीडिया की रिपोर्ट होती. He weaved that news in the light of biblical truth. उन्होंने हर एक खबर को बाइबल की सच्चाई पर आधारित होकर उसे हैंडल किया. He said that those who died, you think they were worse sinners than those who didn't die? उन्होंने इस खबर को कुछ इस तरीके से सामने रखा और उन्होंने पूछा, ये सवाल किया कि जो लोग इस घटना के अंदर में मर गए, क्या लोग, क्या आप सोचते हैं वो उनसे ज्यादा पापी थे जो कि अभी जिंदा है? He said, no. बोले नहीं. Unless you repent, you too will perish. और उन्होंने कहा कि यदि आप भी पश्चाताप ना करें तो you too will perish. तो आपको भी दंड मिलेगा. So what I invite young people to do. मैं किस बात के लिए जवानों को आमंत्रित करता हूं? Now, whatever you see, जो भी कुछ आप देखते हैं, see it in biblical light. उसको बाइबल के प्रकाशन में होकर देखें. Don't think of Bible as something which you know you must think about only when you're in church or only when you have morning devotion. और देखिए, बाइबल को केवल एक ऐसा आधार ना बना लें कि जब मेरा अपना पर्सनल डिवोशन टाइम होगा तभी हम लोग बाइबल को पढ़ेंगे या कलीसिया में जाएंगे तभी बाइबल को लेकर जाना है. यू मस्ट लर्न टू इवैल्यूएट एवरीथिंग दैट कम्स टू यू फ्रॉम ऑल डायरेक्शंस इन बिब्लिकल लाइट्स. आपके अंदर में ये गुणवत्ता होनी चाहिए कि आपके जीवन में चाहे कुछ भी क्यों घटना ना घटे, घटना हो, कुछ भी हो, उसे आप बाइबल के आधार पर मूल्यांकन कर सकते हो. नाउ माय मैसेज ऑन व्हाट द बाइबल टीचेस अबाउट सेक्स इज वाज नॉट बोर्न yesterday night. It was not born to me. Didn't come to me yesterday night. और जो मैंने यौन संबंधों के ऊपर में संदेश दिया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो अचानक कल रात मेरे पास में नहीं आ गया. You know, when I was in my college in Allahabad. जब मैं अपने कॉलेज के समय में अलाहाबाद में था. When Saturday Sunday comes. जब शनिवार और इतवार आता था. College guys would go and rent out video VCD players. Those days we had VCD players, not CD players. VCD players. और उस समय पर जो है वीसीडी प्लेयर हुआ करते थे और सारे जवान लड़के लड़कियां सब लोग मिलकर जो है उसको हम लेते थे. They will go to the video shop and borrow the filthiest of the movies available there. और जो पिक्चर्स वहां पे मिलती थी, फिल्म्स होती थी, उनको किराए पे लाते थे. All X-rated, all nudity showing movies. और जितने भी नग्नता को दिखाने वाली पिक्चरें हुआ करती थी. एंड देन कम एंड ब्रिंग इट टू द हॉस्टल एंड प्ले इट फॉर देयर फ्रेंड ग्रुप. और फिर वही पिक्चरों को लाकर हम अपने हॉस्टल्स के अंदर में और जितने दोस्त हुआ करते थे उनके साथ में देखा करते थे. व्हेन आई हर्ड दैट, और जब मैंने इसको सुना, द क्वेश्चन दैट केम टू मी इज व्हाट वुड जीसस थिंक ऑफ दिस. सबसे पहला प्रश्न मेरे दिमाग में ये उठा कि प्रभु यीशु मसीह इसके बारे में क्या सोचेंगे. सो आई स्टार्टेड रीडिंग द बाइबल विद दैट क्वेश्चन इन माइंड. उस प्रश्न को अपने दिमाग में रखते हुए मैं बाइबल को पढ़ने लगा. That's when these truths that I have preached to you and by God's grace preached to hundreds of young people in this great country over these years came to me during those devotion times when I started, you know, analyzing what the media did with what the Bible says. और जब मैं मीडिया और बाइबल के दोनों की तुलना करते हुए मूल्यांकन निकालने लगा तब जाकर मनन में
ये संदेश मेरे सामने आए जिसे प्रभु की दया से मैंने आपके सामने और हजारों लोगों के बीच में प्रचार किया. So even when the children are very small, और यद्यपि बच्चे बहुत छोटे हैं, we must train them to think like that. Not put them in a in a prison where they don't have any interaction with the media, but we have to train them to think, because you know there will come a time when you know they will be exposed to anything, but if they are trained to think biblically, they will survive. कहने का अर्थ यह है कि हमें अपने बच्चों को यह शिक्षा देनी है कि हर चीज को वो बाइबल के आधार पर मूल्यांकन करें, बाइबल के दृष्टिकोण से देखें, क्योंकि अगर हम उनसे ये कहते हैं कि आप मीडिया ना देखो या टीवी ना देखो, तो कभी ना कभी तो उनका एक्सपोजर, वो जरूर ऐसा समय आएगा कि वो टीवी या मीडिया को देखेंगे, और इसलिए हमें जरूरी है हम उन्हें शिक्षा दें और नियंत्रित करें. ऑलराइट.